हेलो फ्रेंड्स, दिस इज सीए सचिन जैन फ्रॉम जोधपुर। आज मैं अपना एक नया यूट्यूब चैनल आप सभी के बीच लॉन्च करने जा रहा हूं, जिसका नाम है बूस्ट योर नॉलेज विद सीए सचिन जैन। इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मैं आप सभी के बीच जीएसटी, इनकम टैक्स, कंपनीज एक्ट, लेबर लॉ से रिलेटेड जो भी नए नए अमेंडमेंट्स, सर्कुलर्स, नोटिफिकेशंस गवर्नमेंट द्वारा टाइम टू टाइम रिलीज किए जाते हैं, उनका इजी एक्सप्लेनेशन और डीप एनालिसिस आप सभी के बीच रखूंगा। दोस्तों, जीएसटी को आए हुए लगभग लगभग 3.5 साल होने आ रहे हैं, लेकिन अभी भी कई सारे ऐसे टॉपिक हैं, कई सारे ऐसे प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स हैं जिनका हमें बेसिक नॉलेज तो है, लेकिन उस पर हमारी ग्रिप अभी स्ट्रांग नहीं हुई है। तो उस ग्रिप को स्ट्रांग करने के लिए मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर हर संडे को जीएसटी से रिलेटेड एक टॉपिक का वीडियो अपलोड करूंगा। उस वीडियो के अंदर जो टॉपिक हम लेंगे, उस टॉपिक का बेसिक एनालिसिस, उस टॉपिक का एडवांस एनालिसिस और उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी AAR की रूलिंग आई है, जो भी अमेंडमेंट्स आए हैं, जो भी सर्कुलर आए हैं, जो भी नोटिफिकेशन आए हैं, उन सभी को एक जगह पे कंपाइल करके आपके बीच एक वीडियो रखूंगा, जिससे कि हम हमारे जीएसटी के जो नॉलेज है उसको अपडेट कर सकें, अपग्रेड कर सकें। दोस्तों, ये यूट्यूब चैनल हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज का मिक्सचर होगा, ताकि कोई भी व्यक्ति लॉ रिलेटेड मैटर को, कंप्लायंस रिलेटेड मैटर को आसानी से समझ सके और अपने नॉलेज को एनहांस कर सके। साथियों, ये यूट्यूब चैनल टैक्स प्रैक्टिशनर्स और टैक्स पेयर्स दोनों के लिए बहुत ही यूजफुल होगा। पहले एक टाइम था जब केवल टैक्स प्रैक्टिशनर्स को टैक्स का नॉलेज होता था तो काम चल जाता था, लेकिन अब टाइम और है साथियों। अब टैक्स पेयर को भी अवेयर होना जरूरी है, क्योंकि अगर हमारा टैक्स पेयर अवेयर होगा तो जो गलतियां प्राइमरी स्टेज पर होने वाली है वो गलतियां रोकी जा सकेगी। जो ट्रांजेक्शन्स है वो लॉफुली ट्रांजेक्शन्स फॉलो हो पाएंगे, जिससे कि कंप्लायंस प्रॉपर होगी। इसी के साथ दोस्तों, जो हमारे अकाउंटिंग के पिलर हैं, अकाउंटेंट्स, क्योंकि अगर अकाउंटेंट्स नहीं होंगे तो बिजनेस नहीं होगा। तो उन अकाउंटेंट्स के लिए भी मैं कई सारे वीडियो अपने इस यूट्यूब चैनल पर अपलोड करूंगा, जैसे कि जो अकाउंटिंग एस्पेक्ट है, जो टैक्सेशन रिलेटेड एस्पेक्ट है, जो डिफरेंट अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर्स हैं, उनको कैसे हैंडल करना है, उनको कैसे इजीली हम लोग कंप्लायंस को फॉलो कर सकें, इन सभी बातों से रिलेटेड वीडियो भी मैं उनके लिए अपने इस यूट्यूब चैनल पर लेकर आऊंगा। तो साथियों, अपने नॉलेज को अपडेट, अपग्रेड और बूस्ट करने के लिए इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि मेरा कोई भी नया वीडियो आप तक सीधा पहुंच सके। धन्यवाद। स्टे सेफ, स्टे कनेक्टेड।